दोस्तों आज एक वाकया मैं आपको बता रहा हूं जो इंतहाई ज़रूरी है आप अपने बच्चों को बच्चियों को ख़ास तौर पे समझाएं, क्योंकि तेज़ी में बात करूंगा, थोड़ी लंबी बात है। एक ग्रुप एस्टेब्लिश हो गया पाकिस्तान के अंदर, ये है तो पूरी दुनिया के अंदर, लेकिन पाकिस्तान के अंदर भी अब उसने कदम जमा लिए हैं। इसमें एक्स पुलिस ऑफिसर्स भी हैं और नादरा के लोग भी हैं और कुछ नौसरबाज लोग भी हैं जिन्होंने अपनी दिहाड़ियाँ लगाना शुरू कर दी हैं। दोस्तों सबसे पहले आप व्हाट्सएप के बारे में एक चीज़ जानिएगा कि अपने बच्चों को कहिएगा कि खुदारा अपनी कोई भी नंगी तस्वीरें, आप अपनी नंगी तस्वीरें या वीडियोस उन लोगों तक ना पहुंचाएं। सबसे पहले वो लड़कियों के धारे में आते हैं जी और आके आपसे दोस्ती करते हैं। आप इतने ज़्यादा मुतमिन हो जाते हैं कि वो किसी की तस्वीरें आपको और वीडियो देते हैं और आप मज़े से अपने आप को नंगा करके उनके सामने रख देते हैं। वो आपकी वीडियो को कैच कर लेते हैं। वीडियो को कैच करने के बाद वो एक कॉल से, सरकारी नंबर से आपको फ़ोन करते हैं कि भाई आपके इर्द गिर्द कोई बंदा है तो नहीं। ये नहीं है, आपने फ़लान लड़की के साथ चैट की है, उसके भाइयों ने इसको कत्ल कर दिया, आपका नाम आ गया है साइबर क्राइम के अंदर, आपका नंबर है, सारा कुछ है, व्हाट्सएप है, वो सारी तस्वीरें आपको दे देते हैं। अब आप वहाँ बेबस हो जाते हैं, आपकी बेटियाँ बेटे आप लोग बेबस हो जाते हैं। इसमें आप इंतहाई ज़्यादा डिप्रेस का शिकार हो जाते हैं। वो कहते हैं जी कि क्योंकि हमें कहा गया है कि भाई इन लोगों को भी इन्वेस्टिगेट करो, तो इज्जत को बचाने के लिए वो आपसे पैसों का डिमांड करते हैं। आपको इजी जैज़ पैसा और कोई भी ऐसा जरिया देते हैं, मजबूर हो के आप 50,000 60,000 रुपया देना शुरू कर देते हैं। जहाँ से भी लाएं, लूट के लाएं। वो नादरा के लोग इनके साथ किस तरह मिले हुए सुन लीजिए। आपकी फैमिली का सारा डाटा, आपकी बीवी का, बच्चों का, मैं क्योंकि ये देखें मेरे एक दोस्त के साथ हुआ है तो मैं उसमें इन्वॉल्व हुआ हूँ, तो ये पसीना मुझे आ रहा है। तो वो कॉल उसने की जी कि भाई मैं एसएसपी इन्वेस्टिगेशन लाहौर हूँ और रावलपिंडी के किसी गवर्नमेंट के नंबर से वो बात कर रहा है। वो नंबर सारे हमारे पास मौजूद हैं, हम FIA को देंगे। आप मेहरबानी करके कोई अपनी वीडियो, कोई अपना जेन्युइन सिलसिला जो है उन लोगों तक ना पहुंचाएं। ये लोग आपको ब्लैकमेल करते हैं, फिर आपकी ID व्हाट्सएप की लेके अगर आप नहीं करते तो आपकी सारी नंगी तस्वीरें आपके दोस्तों अजीजों को दे देते हैं। दोस्तों कितना जुल्म और जबर का मकाम है। हमारे मुल्क के अंदर भी ये बड़ी ज़्यादा चीज़ जो इन्वॉल्व हो गई है। तो आप हम साइबर क्राइम में जा रहे हैं। मेरा दोस्त इंतहाई ज़्यादा परेशान है, उसने वीडियो वगैरह दे दी हैं अपनी, तो वो नंबर भी आ गए हैं। नंबर हमने ट्रेस किए हैं, वो फ्राडिया ग्रुप है, कोई उस नंबर से ऐड हैं। तो आप मेरी इस वीडियो को जो भी दोस्त हैं ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, अपने ग्रुपों में शेयर करें। खुदारा अपनी इज्जत को बचाएं, अपने बच्चियों की इज्जतों को बचाएं, अपने बेटों की इज्जतों को बचाएं। आप, अल्लाह आपका हामी और नासर हो। मैं हर मोड़ पे आप लोगों को सोशल मीडिया के प्लस पॉइंट के हवाले से बात करता हूँ। सोचता हूं आप उन नौसरबाज ग्रुपों में कभी भी ना आए। औरतें भी उनके साथ हैं, कुछ साबका SSP और इस लेवल के लोग भी इन्वॉल्व हैं। तो हम नंगा करेंगे उनको इंशाल्लाह। आप हमारा साथ दीजिए। अगर किसी के साथ कोई भी ऐसा मामला हो तो आप मेरे व्हाट्सएप नंबर के ऊपर लाजमी ऐसी बात पहुंचाएं, हम इसको आगे लेके जाएंगे। थैंक यू सो मच।